क्या आप जानते हैं हेलीकॉप्टर बिजली के बड़े बड़े टावर को भी उठाकर एक जगह से दूसरी जगह ले जा सकता है। और तो और एक हेलीकॉप्टर का इस्तेमाल पेड़ काटने के लिए भी किया जाता है, जो काफ़ी महंगा पड़ता है। लेकिन फिर भी इन कामों के लिए हेलीकॉप्टर का इस्तेमाल क्यों किया जाता है, चलिए जानते हैं। दोस्तों, इतने भारी वजन को उठाने वाले हेलीकॉप्टर को क्रेन हेलीकॉप्टर कहते हैं। सड़क के किनारे प्लेन जमीन पर टावर लगाना बड़ा ही आसान काम होता है, लेकिन जब इन हाई वोल्टेज टावर को पहाड़ी इलाकों में लगाया जाता है तो इनको रोड से वहां तक नहीं ले जाया जा सकता और हेलीकॉप्टर से उठाकर ले जाया जाता है। ये आराम से 11,000 किलोग्राम से भी ज़्यादा वजन उठा सकते हैं। पहाड़ी इलाकों में वर्कर्स भी हेलीकॉप्टर से लटक कर काम करते हैं। वहीं पेड़ काटने के लिए हेलीकॉप्टर का इस्तेमाल उन्हीं इलाकों में किया जाता है जहां से बिजली के हाई वोल्टेज तार गुजरते हैं। इस तकनीक में बिना किसी रिस्क में पेड़ काटे